हम लोग मैंने ये हमेशा देखते हैं कि जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं ना, जी। उनको कुछ कुछ महीने के भी जब होते जी। हैं तो जी। उनको कफ कोल्ड की बहुत हम्म। ज्यादा प्रॉब्लम रहती है। बेचारों को नाक बंद हो जी। जाता है ना, चेस्ट कंजेशन जी। की प्रॉब्लम रहती है। तो कई बार छोटे बच्चों को हुई नेबुलाइज नेबुलाइज तो चलो इजी है, तो कई बार वैसे ही उनको है ना मेडिसिन, और वो भी स्टीरॉयड के नेबुलाइजर्स देना शुरू कर देते हैं, और वो सारी प्रॉब्लम्स कई बार बड़े होते होते भी ठीक जी। नहीं हो जी। पाती है ना। तो जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ कि मेरा मेरा हमेशा जो मेरी सारी रिसर्च है वो जी। क्यों पे है, क्यों भाई इतना लंबा हम्म। क्यों चलता है हर कोई प्रॉब्लम। तो इसीलिए मेरी पूरी जो सारी जितनी मेरी रिसर्च है वो सारे इन क्यों के आंसर देने में निकली हुई है। तो छोटे बच्चे हैं, अगर अभी हम लोग जैसे मरकरी की बात कर रहे हैं ना, मेरे पास 5 नंबर का एलिमेंट हम्म। जो है वो रिप्रेजेंट करता है मेरा ये जो हार्ट और हार्ट के ऊपर का थ्रोट चक्रा है ना। हम्म। तो ये यहाँ पे हम लोग इसकी पोजीशनिंग मानते हैं चेस्ट में। हम्म। और उसके साथ जो बच्चे बहुत ज्यादा मतलब वीक होते हैं, जिनमें मैं बोलूं कि वाटर एलिमेंट बहुत जी। ज्यादा होता है, उसमें वाटर एलिमेंट रिप्रेजेंट होता है 2 नंबर से। हम्म। दैट इज फ्लक्चुएशन ऑफ वाटर। अगर वो एक बार है तो बच्चे को नहीं दिक्कत होएगी,